ओके, अब आ जाते हैं हम बुध और बद्री पे। यस दोनों बच्चे बहुत शैतान थे वो, बद्री और बुध। एंड उस टाइम पर ये ZQ पे आता था। लेट्स रिक्रिएट समथिंग। पार्टनर, आज कितने दिन बाद मिल रहा है? तुमने तो याद दिलाया कि मैं 6 साल के बाद तुम्हारे शो पर आ रहा हूँ। इतने दिन बाद मिल रहा है, होमवर्क करके आया है या नहीं? पता नहीं, तूने तो बोला था कि मैं क्यू कार्ड्स रेडी रखूंगा। लेकिन प्रिंसिपल सर से डांट पड़ेगी तो तू खा लेना, मेरा तो पेट भरा है पार्टनर। डांट नहीं पड़ेगी, हम दोनों को बाहर मुर्गा बनाएंगे, मुर्गा। लल्लटा।